जो हमें मनाली में, और ये देखिए वाटरफॉल पूरा फ्रोजन हुआ है। और ये लोकेशन जो है, ये लोकेशन आपको अगर आना है यहाँ पे तो आपको 1 घंटे का ट्रैक करना पड़ेगा। अटल टनल से राइट साइड में आप मुड़ोगे तो 1 घंटे का पूरा ट्रैक करना पड़ेगा। उसके बाद आपको कुछ ऐसा नज़ारा देखने को मिलेगा। ऊपर दिखाओ कैमरामैन जी। ये देखिए कुछ ऐसा नज़ारा देखने को आपको मिलेगा। और ये देखिए पानी एकदम जो पहाड़ों का होता है, एकदम शुद्ध पानी होता है। मैं आपको भर के दिखाता हूँ बोतल में। ये देखिए एकदम पीने लायक पानी है। आप भी आओ मनाली, आप प्लान कर रहे हो मनाली आ जाओ। और ये देखिए एकदम एकदम साफ पानी आपको मिलेगा।